अस्सलाम वालेकुम। इन दिस वीडियो वी विल बी कवरिंग स्ट्राइडर। तो स्ट्राइडर होता क्या है? सबसे पहले कि इट इज़ नॉइज़ी रेस्पिरेशन। ठीक है, शोर से एक आता है। क्यों आता है? क्योंकि नैरो एयरवेज होंगे जिसकी वजह से टर्बुलेंट एयर फ्लो होएगा। तो जब वहाँ से एयर पास करेगी तो इट विल प्रोड्यूस दिस नॉइज़ी रेस्पिरेशन। नाउ स्ट्राइडर कैन बी इंस्पिरेटरी, इट कैन बी एक्सपायरेटरी एंड इट कैन बी बायोफिजिक। इंस्पिरेटरी कौन सी होगी? दैट विल बी प्रोड्यूस ड्यूरिंग इंस्पिरेशन। और ये कब होगी? जब सुप्राग्लॉटिक रीजन या फेरिंग्स की कोई इस तरह की लीजन होएगी, ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन होएगी तो प्रोड्यूस होएगी। एक्सपायरेटरी जो है ड्यूरिंग एक्सपायरेशन प्रोड्यूस होएगी एंड इट विल बी ड्यू टू लीजन ऑफ ट्रेकिया या फिर प्राइमरी सेकेंडरी ब्रोंकाई। एंड बायोफिजिक जो होगी कि इंस्पिरेशन में भी आ रहा है स्ट्राइडर एंड एक्सपायरेशन में भी आ रहा है, तो वो इन लीजन्स ऑफ ग्लॉटिस, सब ग्लॉटिस एंड सर्वाइकल ट्रेकिया होएगी। Now we have congenital causes and acquired causes of stridor. Congenital में हमारे पास जो anomalies में भी हमने पढ़े थे वही चीज़ें हैं कि ऑब्स्ट्रक्शन कॉज कर रही हैं, उसकी वजह से ही हो रहा है। देयर इज़ laryngeal web, देयर इज़ laryngomalacia, vocal cord paralysis, subglottic stenosis, hemangiomas, ये सारी चीज़ें जो है ना कॉज कर सकती हैं कंजेनिटली। एंड एक्वायर्ड में फिर अडल्ट में हमारे पास फेब्राइल हैं, फेब्राइल हैं। ठीक है, जो फेब्राइल हैं उनके अंदर हमारे पास आ जाती हैं सॉरी ये ना स्वाप हुई हुई हेडिंग्स। जो फर्स्ट वाली हैं ये वाली, चलिए मैं इसको करेक्ट भी कर देती हूँ। ये जो है दिस इज़ सॉरी ये वाली ए फेब्राइल है एंड ये वाली फेब्राइल है। ठीक है यार, इसको ना मैं ऊपर से लिख देती हूँ, ठहर जाओ। These are febrile and these are afebrile. So afebrile condition में we have papillomatosis, इंजरी कोई हुई है उसकी वजह से या कोई फॉरेन बॉडी है तो उसकी वजह से स्ट्राइडर हो रहा है। लेरेंजियल एडीमा हुआ है किसी वजह से या फिर एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी है। वेर एज जो फेब्राइल कंडीशंस होंगी उसमें इन्फेक्शन है, कोई ना कोई इन्फ्लेमेशन चल रही है तो एपिग्लोटाइटिस आ जाता है, एक्यूट लेरेंजाइटिस आ जाता है, लेरेंगोट्रिकियाइटिस है, डिफ्थीरिया है, पैराफरेंजियल रेट्रोफरेंजियल एब्सेस है, कोई पेरिटॉन्सिलर एब्सेस है या फिर इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस है। डायग्नोसिस इसका कैसे होता है? सबसे पहले तो हिस्ट्री ले लेनी है आपने, उससे आपको पता लगेगा कि स्ट्राइडर का कॉज़ क्या है। सबसे पहले आपने एज पूछ लेनी है। इन्फेंट्स हैं, यंग चिल्ड्रन में कंजेनिटल कॉजेज़ हो सकते हैं, अडल्ट्स के अंदर एक्वायर्ड कॉजेज़ होंगे मोस्ट लाइकली। टाइम एंड मोड ऑफ ऑनसेट आपने चेक करना है, टाइम से भी अंदाज़ा होएगा कंजेनिटल और अडल्ट का एक्वायर्ड का, एंड मोड ऑफ ऑनसेट से हमें अंदाज़ा होएगा कि अगर सडन ऑनसेट थी तो इट कुड बी सम फॉरेन बॉडी या फिर एडिमा की वजह से हो सकती है। एंड अगर ग्रेजुअल एंड प्रोग्रेसिव थी, आराम आराम से, तो इट कुड बी laryngomalacia, इट कुड बी सबग्लॉटिक hemangioma या जुवेनाइल पेपिलोमास वगैरह। ड्यूरेशन हमने पूछ लेनी है, शॉर्ट ड्यूरेशन हुई है अभी अगर तो फिर फॉरेन बॉडी एडिमा इन्फेक्शंस आ जाती हैं उसके अंदर। अगर लॉन्ग ड्यूरेशन हो गई है देन आपका laryngomalacia आ जाता है, स्टेनोसिस हैं, हेमंजियोमास आ जाते हैं। दैन उसका रिलेशन टू फीडिंग हमने चेक कर लेना है। एस्पायरेशन हो सकती है अगर लेरेंजियल पैरालिसिस हुआ या एसोफेजियल एट्रेसिया हुआ। साइनोटिक स्पेल्स होंगे तो उस दैट वुड इंडिकेट कि एयरवे मैनेजमेंट की ज़रूरत है। ठीक है, एंड लेरेंजियल ट्रॉमा की वजह से भी हो सकता है। देन हमने फ़िज़िकल एग्जामिनेशन कर लेनी है तो उसमें स्ट्राइडर जो होता है इट इज़ ऑलवेज एसोसिएटेड विद रिस्पायरेटरी डिस्ट्रेस। तो आपको ये ऊपर जो सब ग्लॉटे आपकी जो सुप्रास्टर्नल नॉच होती है इसमें रिसेशन आपकी नज़र आ सकती हैं, इंटरकोस्टल स्पेसेस में रिसेशन नज़र आ सकती हैं। देन आपने देख लेना है कि आपका टाइप ऑफ स्ट्राइडर क्या है, आपका इंस्पिरेटरी है, एक्सपायरेटरी है, बायोफेजिक है, किस तरह का है, उससे आपको पता लगेगा। कैरेक्टरिस्टिक्स से पता लगेगा किस तरह का है। अगर फीवर के साथ एसोसिएटेड हुआ तो इट विल शो के कोई इन्फेक्शन है, फेब्राइल है कॉज इसका कोई। ठीक है, एंड जो एग्जामिनेशन कर लेनी है नोज़ की, टंग की, जॉ, फेरिंग्स, लैरिंग्स की, तो लोकल पैथोलॉजीज़ जो हैं इस एरिया में उनको रूल आउट कर लेंगे। फ्लेक्सिबल फाइबर ऑप्टिक लेरिंगोस्कोपी कर सकते हैं विद टॉपिकल एनेस्थीसिया ताकि आप देख सकें कि कोई सिस्ट, कोई पेपिलोमास, कोई और कंजेनिटल एब्नॉर्मैलिटीज़ वगैरह जो हैं वो तो नहीं प्रेजेंट हैं। उसके बाद इन्वेस्टिगेशंस फर्दर में हमारे पास एक्सरेज आ जाते हैं, आप लैटरल एंड पीए व्यू करा लेते होते हैं, चेस्ट भी एंड सॉफ्ट टिशू नेक भी, उससे आपको पता लग जाता है। सीटी स्कैन करके आप देख लेते होते हैं एयरवे को मोर प्रोसाइसली, एनाटमी को, एक्सटेंट को, कि कोई वास्कुलर एनॉमलीज तो नहीं है, कोई इस तरह की चीज़ तो नहीं है जो प्रेस कर रही है। एंजियोग्राफी करके आप वास्कुलर एनॉमलीज देख सकते हैं, नहीं सफेगोग्राम करके आप कोई फिस्टुला है, एट्रीजिया है तो उसको रूल आउट कर सकते हैं।
ट्रीटमेंट स्ट्राइडर की हमारे पास जो होती है डिपेंड करती है कि कॉज क्या है इसका, लेकिन जनरली अगर देखें तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड दे सकते हैं इन्फ्लेमेशन रिड्यूस करने के लिए, एपिनेफ्रीन दे सकते हैं, ऑक्सीजन थेरेपी करेंगे सप्लीमेंट करने के लिए, ऑक्सीजन को एडुकेट ऑक्सीजन सप्लाई इंश्योर करने के लिए, सर्जरी इन सवेयर केसेस करते होते हैं, एंड साथ में स्टीम इनहेलेशन, कूल मिस्ट, ह्यूमिडिफायर वगैरह यूज़ की जा सकती हैं. दैट इज़ ऑल फॉर स्ट्राइडर. थैंक यू.